এই মুহূর্তে সবচেয়ে বড় খবর সবচেয়ে বড় খবর অরবিন কেজওয়াল আগামী আটচল্লিশ ঘন্টার মধ্যে পদত্যাগের ঘোষণা নাটকীয় মোড় জেলবন্দি থেকে মুক্তির পর পার্টি অফিসে গিয়ে মুখ্যমন্ত্রীর পদ থেকে ঘোষণার অরবিন কেজওয়াল তিনি বলেন আমি জনগণের আয় আবার নিতে চাই আমি নির্দোষ সেটা প্রমাণ করতে চাই তারপরে আবার আমি আপনাদের আশীর্বাদ নিয়ে দিল্লির মসনদেব বসতে চাই যদি বসান আপনারা শুনুন অরবিন কেজওয়াল কি বলছেন তিনি এর আগে দু হাজার চোদ্দো সালেও ঊনপঞ্চাশ দিনের মধ্যে মুখ্যমন্ত্রীর পদ থেকে ইস্তফা দিয়েছিলেন আপনারা শুনুন কোর্ট জিতনা কর সকতা था कोर्ट ने हमारे पक्ष दे दी उन्होंने आज मैं आपकी अदालत में आया हूं जनता की अदालत में आया हूं आपसे पूछने के लिए आया हूं क्या आप केजरीवाल को ईमानदार मानते हो कि गुनागार मानते हो दोस्तों दो दिन के बाद आज से दो दिन के बाद मैं सीएम की कुर्सी से इस्तीफा देने जा रहा हूं और मैं तब तक सीएम की कुर्सी पर नहीं बैठूंगा जब तक जनता अपना फैसला ना सुना दे मैं चल अगर आपको लगता है केजरीवाल ईमानदार है मेरे पक्ष में वोट दे देना अगर आपको लगता है केजरीवाल गुनागार है मेरे को वोट मत देना अगर आप मेरे को वोट दे के जिताओगे और अगर आप कहोगे कि केजरीवाल ईमानदार है तो चुनाव के बाद उसके बाद जाके मैं सीएम की कुर्सी पे बैठूंगा तब तक मैं सीएम की कुर्सी पे नहीं बैठूंगा